અમદાવાદની બિસ્ક આર્ટ ગેલેરી ખાતે દસ આંતરરાષ્ટ્રીય આર્ટિસ્ટોનું આર્ટવર્ક પ્રદર્શન યોજાયું મેર હાઉસ નવી દિલ્હીમાં મળેલા અવિસ્મરણીય ડેબ્યુ પછી બિસ્કોપ આર્ટ ગેલેરી હવે તેની લોકપ્રિય આર્ટ શોને અમદાવાદમાં લઈ આવી છે કલાપ્રેમીઓ કલા સંકલનકારો અને પારખુ રસિકો માટે આધુનિક કલામાં વૈશ્વિક સંવાદો શક્તિશાળી અનુભવ મેળવવાની તક ઉપલબ્ધ થશે આ શો કેસનું અમદાવાદ એડિશનની શરૂઆત પંદર નવેમ્બર બે હજારથી શરૂ કરવામાં આવી છે જે દરેક વ્યક્તિઓ માટે ફ્રી એન્ટ્રી મૂકવામાં આવી છે જે શહેરના વિકસિત અને સાંસ્કૃતિક પરિદૃશ્ય માટે એક મહત્વપૂર્ણ ક્ષણ સાબિત થશે આર્ટ શો વિશે વાત કરતા આર્ટ ગેલેરી ના સ્થાપક દેવીન ગવારવાલા જણાવ્યું હતું કે આ શોકેસ માત્ર કૃતિઓનો સમૂહ નથી તે આધુનિક અભિવ્યક્તિ બદલાતા પરિદ્રશ્ય એક રસપ્રદ યાત્રા છે ઓળખ સ્મૃતિ અને માનવ અનુભૂતિને આ આંતરરાષ્ટ્રીય કલાકારો કેવી રીતે વ્યક્ત કરે છે તે જોવા માટે અમદાવાદનું સાંસ્કૃતિક ઉજાવત માહોલ એક આદર્શ મંચ સાબિત થશે ગવારવાલા બિસ્પોક આર્ટ ગેલેરી કા ફાઉન્ડર यहाँ सिंधु भवन में टेन आर्टिस्ट का शो आया है उसमें से आप स्पेन स्विट्जरलैंड से लेके उतान इजिप्ट सारे कंट्रीज से हमने यहाँ पे आर्टिस्ट को बुलाया है और ये आर्टिस्ट ने आज इंडियन थीम के ऊपर पेंटिंग किए है तो जैसे मेरे पीछे तिमूर देवास जो गिनेस वर्ल्ड रिकॉर्ड होल्डर है उन्होंने देवी थीम दुर्गा थीम के ऊपर बनाया है आर्टवर्क जो पिछले दो साल से मैं और तिमूर साहब में बना रहे हैं उसका देख के अहमद भी अब इंडियन सीरीज के ऊपर बनाने वाले तो अब मेरा प्लान है कि दूसरे आर्टिस्ट को भी हम इंडियन सीरीज और इंडियन हेरिटेज सीरीज पे हम बनाए तो आप कृपया दस से सात के बीच में एनी डे आप गैलरी सिंधु पे आ सकते हैं यही कहूँगा चाहे आप यंग आर्टिस्ट है या चाहे आप सेकंड थर्ड जनरेशनल आर्टिस्ट हैं आर्ट को समझने के लिए आपको कोई डिग्री की ज़रूरत नहीं है और ना ही आपको आर्ट बनाने के लिए भी ज़रूरत है आर्ट को सिर्फ आप महसूस कर सकते हैं उससे जो आपको एक ऊर्जा एक एनर्जी जो आप देख सकते हैं फील कर सकते हैं वो इंडिविजल हर एक की होती है आर्टिस्ट भी ट्राई करता है कि वो यूनिवर्सल लैंग्वेज में बनाए तो यही मेरी उम्मीद है कि यंग यंग आर्टिस्ट इन ग्लोबल मास्टर का देख के और उनका स्किल अप करें और कोलैबोरेट करना चाहे इस बुक में तो आप फॉरेन आर्टिस्ट के साथ के शोज भी रख सकते हैं एज ए इंडियन आर्टिस्ट है फिर ऑयल और क्लॉथ है फिर आप देखें तो यहाँ पे निकल प्लेटेड ब्रॉन्ज प्लेटेड पतीला प्लेटेड ब्रॉन्जेस भी हैं तो ऐसे अलग अलग टाइप के फिनिशेस हैं हमारे पास मेटल है और इसके अलावा हमारे पास स्टोन से लेके बहुत सारे अलग अलग, अलग चीज़ें हैं ये आप जानते हैं कि ये शो बनेर से आया है तो वो बिकानेर के बाद अहमदाबाद हमारी गैलरी का हुआ और हमारी गैलरी में हम ऑलरेडी डेली बॉम्बे से लेके इंडिया के मेट्रोज के क्लाइंट्स ऑलरेडी हमारे पहचान के तो वो सब यहाँ पर ट्रेवल करेगी ये शो देखने और आर्किटेक्चरल डाइजेस्ट का एडी हैदराबाद और बॉम्बे हो रहा है वहाँ पे इनके कुछ चंद पीसेस हम ले जाएंगे जैसे हैदराबाद और बॉम्बे के क्राउड को भी हम फिर ये दिखा सकते इंडियन आर्टिस्ट बड़े बड़े इंडियन आर्टिस्ट जैसे सतीश गुप्ता जगन्नाथ पांडे वो सब अवेलेबल सेंस ऑफ सोल शीर्षक धरावती प्रदर्शन अहमदाबाद एडिशन सर्जनात्मक सफर ने आगे दस आंतरराष्ट्रीय कलाकारों ने अद्भुत रजूआ अति तो प्रख्यात कलाकारों भावसभा गिलिन एंड मार्क मोबुरु इश्लो तिमोर डी वाट वेलेरा मातिस, क्रिस्तित, सेल्टर क्रिस्टीट सेल्टर्ड जिसिया उलगुबेकूसुपो फर अली बाखोदर जलाल साइमन मैक्स जेवा કલાકારોની કૃતિઓ કુ રજૂ આ ને નિહાળવા માટે અમદાવાદના કલા રસિકો મોટી સંખ્યામાં ઉમટી પડ્યા હતા તો દર્શક મિત્રો આ હતા સુધીના સમાચાર સમાચારની ખાસ ગતિવિધિ માટે આપ નિહાળતા રહો બેસ્ટ લાઈવ ન્યૂઝ બુલેટિન નમસ્કાર